अरे पीछे से कोई तेरा हेड ले लेगा, थोड़ा नीचे जा। अरे भाई बम डाला था, बहुत वो हुआ था, मेरे को लगा बम चला है। हाँ खालिद भाई। इधर सामने देख के। एक नंबर था रे। वो दूसरा वाला। और ये नहीं, जो नया नया यूनिक जो है। नॉलेज नहीं ना कि मतलब कैसा उसमें जो ये सब ऑर्डर के बाद जॉब आता है। अंदर ही बैठा था। जोन यहीं पे है भाई। देख, गाड़ी को गरीब मत बना देना, गेट इन करना खाली। नहीं घूमेगा फिर जूम नहीं है, फिर कहाँ जाए। यहाँ से जोन निकाल रहे यार। चलो हैकर ना आए बस यार, गेम में साला। 4 से 5 कंपाउंड। जा, गाड़ी को गरीब बना के लेके जा उधर पे। अबे कहाँ से मारे गोली में तुम बिना वाइफ के? तो जोन है। ऐसे ही मिलेगा अगर लोगों को कभी देखा बोल के रहा उसको। चलो बंधु भाई, चलो चलो। देखो हाँ, वो वाली बहुत बिल्ला है बे। हॉल पे वो देखो कुछ सिर्फ बोल रहे होंगे। बाकी का है ना, वो मैं सिर्फ सीडस के पास आज हूँ। माइक माइक बंद करो, माइक बंद करो, तुम सिर्फ हॉल पे और सुनो। पे वो तो देख रहा हूँ, ब्रिज कैंपिंग करेगा। पूरी यही सब तो है। ये है कहाँ? अगर कोई कैंपिंग कर रहा होगा तो डर की वजह से छेड़ भी नहीं रहा होगा। तो यहाँ मैंने डाला था। ये तो पर्दे वाली नहीं है। नॉर्मल वाला ही है। खिलाया अच्छे से बनाया। Enemies ahead! रुक जा, मैं गुटखा खा रहा हूँ। हाँ देख। हाँ। हम्म। तेरी नजर नहीं, उसका जादू है वो तरीके। किसका जादू? बोलने की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। एक के पास ऑन थी खालिद। अब एक के पास ऑन है। इसके पास ही आऊँ मैं ले रहा हूँ। ये वाली अरे मेरी ग्रीन में नजर देखा। वर्टिकल है। ये वाली मेरी नजर देखा ऑन की। अंदर हो। क्या लैब हो रहा है? कहाँ थे वो तो? एक के पास M2 साउथ खोलना है, ईस्ट M2 खोलना नहीं राइट की होगा। तरफ भागा एक लेफ्ट। चलो M2, वन M2 खोलना है, मैं वो लेता बंदा हूँ है क्या कर क्योंकि रहा ऑन है लिया तू? हूँ ना। बहुत यार अबे ड्रॉप मैं बाजू इतनी में देर दिख रहा मार्क है। कर रहा हूँ मेरे में मार्क ही नहीं हो रहा है। तो ऐसे टाइम पे मार्क क्यों कर रहा है? अरे जुगाड़ की फर्स्ट सारी मार्क मेरे में बंदा दिख ही नहीं रहा। जाके रिवाइव दे दो उसको। बड़ा गंदा बंदा है ना, मस्त देख कर रहा है। Enemies मेरे को ahead! कसम से दिखा के बंदा है वो भाई। लूट मेरे लो मार्क भाई, कर लूट मार्क लो, नहीं लूट किया लूट लो, लूट लो दोबारा। मार्क करो साला मार्क ही नहीं हो रहा है। डायरेक्शन बताया था। अरे वो इतनी सारी मारा।
राइट साइड से अभी मार कोई और भी मारो बे निकला ऊपर हम तो बुरा नहीं लग रही तो भी मार रहा है मार बड़ी तुम लोग तो मारो ऊपर में खड़ा है मेरी मार भाई वो साइड में प्लेयर के लिए Enemies खाली भाई ahead! वो साइड में प्लेयर के लिए आगे ब्रिज के पास आगे क्रॉस कर लिया हाँ ब्रिज आगे ना कैम कर आगे ले, आगे ब्रिज ना आगे कैम कर ले। कोई सब्र ये से ड्रॉप लूट के ब्रिज कैम कर लो, ड्रॉप लूट के ब्रिज कैम कर लो। हम्म वो बंदा देखा कितना न्यूट्रल से कितना टाइम लगे मेरे को मारा साले ने गोरा कौन हम्म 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 जाओ जाओ जाओ, उस पे जाओ, उस पे जाओ, ब्रिज पे जाओ, ब्रिज पे जाओ। लड़के पास ए राइट साइड अरे यार इसे कैसे टाइम पे मार दिया हटता है अच्छा मारा अबे एक नहीं लगी जैसी सर स्कोप पे। इन क्या मार दिया मैं तेरे सामने वाला Enemies ahead! अरे काम है वो एक आया राइट अरे ब्रिज ये ब्रिज राइट कैम कर लो ना। बस अब चूज कर लिया तो रहमान और देख रहा है ये कैसे लेकिन मारा बे मैं उसने मारा मेरी 80% एचपी थी फिर जैसे Enemies ahead! गन रेडी हो गया Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead! Wait! ऊपर बंदा रुको मैं छूटने आया था मैं बोला रिवाइव भी दे देता हूँ मुझे बंधु भाई बंदा कहाँ है जो डीपी चला Enemies ahead! दो बंदे हैं, एक पेड़ पे है और एक पत्थर पे। गाड़ी आई लगा लेकिन मेरे को रिवाइव कर एक को गिरा दिया तीनों किल मुझे मिले। था एक किल मुझे मिले मैंने साला मतलब कंट्रोल किया क्या खेल रहा है तीन जने खेल रहे हैं चिकन डिनर चाहिए हाँ ये। अबे कौन क्या करेगा अरे उसको डैमेज दिया था यार भाई एक गोली का था ही वो आधे घंटे की चलो उधर दो बंदे थे, पीछे दो बंदे थे अरे खाली। मेरा ग्रिल है क्या हाँ एक पेड़ पे था ये वाले, वो नहीं हाँ ये पेड़ पे था जो तेरे को डीपी से मारा था। इरफान माइक बंद करो भाई इरफान भाई माइक बंद करो एक इधर बंदा है घर में हाँ Enemies ahead! चलो चलो जाते घुस के मार देते हैं अरे भाई दीदी अरे चलने देना
आ गए क्या? ले ला इसको, ऑफ बस से हो, ठीक है। कहाँ है बॉडी? Enemies ये ahead! बैठी है पहले। साल के लिए बैठ को मारते मैंने यहाँ पे बॉडी नहीं दिख रही यार। मार दो मिनट के लिए पैर क्या गाड़ी है। कहाँ पे बताओ, मैं आग उठा लेता हूँ सबसे पहले ऑफ से पहले। नीचे आग तो अलग ही। कितनी जाती है हाँ एक सेकंड देखने दे 69 इतनी क्यों कम से तेरी बच रही है बे? तेरी कितनी ग्रिप नहीं यार, वो इतना वर्टिकल फॉर ग्रिप। सारी लंबा चलेगी अरे कितना आम लेके आए थे बहन चले लोग यार। हाँ, पूरा आम की भंडार लग गया है। Enemies ahead! वीडियो को ही पूरा पैसा है ना? लोगों को थोड़ी स्पॉन्सर वगैरह मिल जाना चाहिए कहाँ से मारा यार? होटल को कौन सा विंडो पे है? किया है OnePlus चल वो सड़ी गए। होगा कुछ किया है। मैं बहुत ओपन में हूँ, मैं बहुत ओपन में हूँ। तुम लोग चलो। नहीं नहीं नहीं, घुसो घुसो घुसो, तुम लोग घुसो डायरेक्ट घुसो। इजी है, इजी है। खरीद भाई, दो नॉक हैं। Enemies ahead! ये घर में है। बहुत बड़े नूबड़े हैं। एक बंदा पीछे कूद गया। ऊपर वाला रिवाइव नहीं मिला। मैं हेल्थ ले रहा हूँ। मैं हेल्थ भी नहीं ले पाया मनु। अबे ऐसी होगा आम इतना सारा मिल गया था। बहुत 10-12 हजार तो जा पैसा